क्यों महके हैं नए अरमान। आज से हर संडे ब्रेकफास्ट हमारा संडे रिचुअल है। हमारा संडे रिचुअल 12 बजे तक सोना क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि मुझे तेरे साथ सिर्फ संडे ही मिलता है ना। Fuck, that was great. This feels so good. मिल गया परफेक्ट स्पॉट। मिल गई परफेक्ट लाइफ। परफेक्ट लाइफ में कुछ चीजें आना बाकी है। तू फोटोग्राफर, मैं पायलट, दोनों की एक एक गाड़ी। तेरा बड़ा सा आर्ट शो, मेरी पायलट वॉच और एयर जॉर्डन्स। तू दुनिया घूमेगी, मैं घुमाऊंगा। इंशाल्लाह सब मिल जाएगा इसी घर में। फक, क्या हुआ? कुछ नहीं, काम। Don't. Not right now. जॉब छोड़ क्यों नहीं देती? You don't like it. Why do it? रेंट कौन, डैड देंगे? We'll do it together. तेरा पीस ऑफ माइंड ज्यादा इंपॉर्टेंट है। I can't do this right now. छोड़ दे। स्टार्ट योर फोटोग्राफी। अरुण पागल हो गया है। अभी साथ रहने की परमिशन मिली है क्योंकि वी हैव स्टेबल जॉब्स। जॉब चली गई, घर भी चला जाएगा। Did you ever think कि द्रौपदी के 5 पति तो थे, पर वो किससे प्यार करती थी? किससे? That's not even important. बस ठीक है यार, मतलब जिससे आप हमेशा प्यार करते हो वो नहीं मिलता, and that's life. But she built a home for herself. So frustrating कि उससे उसका घर छीन लिया गया for no fault of hers. ये घर कहीं नहीं जा रहा है।
Have a seat. Thanks. Welcome. So, So, I'm glad we decided to meet. you are? हर मुलाकात सेक्स में एंड नहीं होती है. If not for work. But this, as per our last conversation, is just a date. No sex wala date. Yeah, how drunk was I when I suggested that? I don't know. We should first get our drinks to get drunk here, I guess. We should. Excuse me? Excuse me? बस बस इधर ही 2 मिनट ओके मैम. वसुधा ओह आई एम सॉरी मैं थोड़ा घर का काम कर रहा था जस्ट 2 मिनट्स Sorry about that. What are you doing? Huh? I thought we. Ew, no! What the hell is wrong with you? हाँ? 1 हफ्ते से मुझे ऐसे वाले फोटोज भेज रहे हो, जबकि मैंने तुम्हें रिप्लाई भी नहीं किया, फिर भी भेज रहे हो. अच्छी नहीं लगी. Dick pics are gross, dude. ये सारी मेरी नहीं थी. What? Yes. ओह मतलब मैंने इंटरनेट से डाउनलोड की थी. पर भेजे क्यों? I'm sorry, Vasudha. Actually, I just got divorced after 10 years marriage. ये सब apps, swipes, सब नया है मेरे लिए. I mean, all these things are new to me. So these young guys from my firm told me to do that. Wow. और वैसे भी ये dating in midlife काफी confusing है मेरे लिए. लेकिन मैंने तो स्वाइप तुम्हारी शक्ल देख के की ना. अच्छा खासा तो फेस है. लीड विद दैट. Sorry, Vasudha. मुझे लगा आजकल dating ऐसे ही होती है. And women like these pictures. मुझे लगा मिलके conversation करके सब पुराने तरीके हैं. Listen, I get it. Online dating is not easy. और कभी-कभी ऐसे लगता है कि जो हमें पसंद है वो शायद आज चलता भी है या नहीं. But just be yourself. This is just not cool, man. I get it. Sorry once again. It's okay. फैटी एक आर्टिस्ट है, संग्राम सिकार. किसी को नहीं पता कि वो कहाँ रहता है. रिक्लूस है. उसका जरा पता लगाओ. अब एंजो एग्जीबिशन की हाईलाइट वही होगा. अब चाहे इस जमाने में वो चले या ना चले, आई एम मूविंग ऑन फ्रॉम पिकिंग डिक पिक्स फॉर दिस एग्जीबिशन. अब मैं वो करूंगी जो अंदर से आएगा. Look, मैं बहुत ऑनेस्टली तुमसे कहूँगा कि you fascinate me. तुम्हारी जैसी लड़की आज तक नहीं देखी. I don't know क्या है तुम्हारे बारे में. That just draws me to you. And I hope this doesn't freak you out or scare you with all your open-minded choices and No, thoughts. not at all. How come? Oh, thank you. Cheers. तुम मेरे बारे में क्या फील करते हो, कैसे फील करते हो, ये तुम्हारे थॉट्स है. मैं उन्हें कैसे और क्यों कंट्रोल करूं? औरों के थॉट्स एंड एक्शन शुड नॉट इन्फ्लुएंस योर्स. Damn, I like you even more now. That, my dear, is your problem. Not mine.